तो हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं इनविंसिबल वन। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन भी ज़रूर दबाना, जिससे आपको सारी नोटिफिकेशन आ जाएँ। तो दोस्तों, मेरे इंस्टाग्राम आईडी का लिंक और साथ में मेरी राइफल प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो अगर आपको राइफल्स पसंद आती हैं तो आपको मेरा चैनल बहुत पसंद आएगा, क्योंकि मैं राइफल शूटिंग वीडियोज़, पावर वीडियोज़, रिव्यू वीडियोज़ बनाता रहता हूँ। तो दोस्तों, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ज़रूर दबाना, जिससे आपको सारी नोटिफिकेशन आ जाएँ। ये वीडियोज़ अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और लाइक तो ज़रूर कर ही देना दोस्तों। तो दोस्तों, एक और बात कि अगर आप में से कोई भी मेरा फ्रेंड एयर राइफल्स, एयर गन, स्कोप्स, पैलेट, साउंड गन, साउंड कॉक्स, ऐसी कोई भी चीज़ ऑल ओवर इंडिया बाय करना चाहता है तो एक नंबर आपकी स्क्रीन पे आ रहा है। ये नंबर आपके कमेंट्स में भी है, डिस्क्रिप्शन में भी है। इस नंबर पे सिर्फ आपने व्हाट्सअप करना और आप ऐसी कोई भी चीज़ बाय कर सकते हैं। और आप इंडिया में कहीं पर भी रहते हो, ऑल ओवर इंडिया आपके घर तक वो चीज़ होम डिलीवर हो जाएगी, शिप हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो व्हाट्सअप जरूर कीजिएगा कुछ भी बाय करने के लिए। तो चलिए दोस्तों, आज की अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। तो दोस्तों, रिसेंटली मैंने एक वीडियो बनाई थी, कंपैरिजन बिटवीन डबल हेड एंड सिंगल हेड पॉइंटेड पैलेट्स। तो लोगों ने मुझे कहा, भाई यार इसमें ट्रिपल हेड पैलेट भी ऐड कर दो और हमारे लिए वीडियो बना दो, जिससे हमारे को पूरी क्लैरिटी मिल जाए। तो अब मैं आपके लिए ट्रिपल हेड पैलेट लाया हूँ और बहुत अच्छी मैंने क्लियर फोटो खींची, जिससे आपको पूरी अच्छे से पता लग जाए कि क्या डिफरेंस है ट्रिपल हेड, डबल हेड, सिंगल हेड पैलेट के बीच में। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जो आपकी सबसे राइट हैंड साइड पे पैलेट पड़ा है ना, वो है .22 कैलिबर का पॉइंटेड लेड पैलेट, और ये पैलेट है ट्रिपल हेड। तो आपको देख के पता लग गया होगा ये ट्रिपल हेड पैलेट है। ये इसमें देखो ट्रिपल हेड है और ये सबसे बड़ा, सबसे भारी पैलेट है। ये .22 का पॉइंटेड लेड पैलेट ट्रिपल हेड पैलेट है, जो सबसे राइट हैंड साइड पे पड़ा है। ये देख के ही आप देख सकते हैं सबसे बड़ा, सबसे भारी पैलेट है ये। फिर उसके लेफ्ट साइड पे जो पैलेट पड़ा है, वो आपने पहले भी मेरी वीडियोस में देखा है, ये है .22 का पॉइंटेड डबल हेड लेड पैलेट। तो ये है डबल हेड पैलेट। ठीक है, तो फिर उसके लेफ्ट साइड पे जो पैलेट पड़ा है वो भी है .22 कैलिबर का पॉइंटेड पैलेट, पर वो है सिंगल हेड पैलेट। तो ये .22 का सबसे छोटा पैलेट है, देख सकते हैं आप। तो दोस्तों, सबसे लेफ्ट वाली साइड पे जो पैलेट पड़ा, आप सोचेंगे यार इतना छोटा पैलेट। तो हाँ जी दोस्तों, ये है 177 कैलिबर का पॉइंटेड पैलेट। तो इसमें मैंने 177 का भी पॉइंटेड पैलेट डाल दिया है, जैसे आपको साइज़ का डिफरेंस पता लग जाए। तो दोस्तों, सबसे एक बार मैं फिर आपको बता देता हूँ। सबसे राइट हैंड साइड पे पड़ा हुआ है अपना ट्रिपल हेड पॉइंटेड .22 लेड पैलेट। फिर अपना है .22 का डबल हेड पैलेट, फिर अपना है .22 का सिंगल हेड पैलेट, और फिर अपना 177 कैलिबर का पॉइंटेड पैलेट। तो इससे आपको साइज़ का डिफरेंस पता लग गया होगा। तो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। तो कुछ भी आप बाय करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप ज़रूर कीजिएगा, और देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। बाय दोस्तों। एंड दोस्तों, प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करना, उससे बहुत हेल्प होती है। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ज़रूर दबाना, जिससे आपको सारी नोटिफिकेशंस आएँ। प्लीज़ लाइक भी कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए जिनको ये वीडियोज़ अच्छी लगती हैं। और लाइक करोगे तो उससे भी मेरी बहुत हेल्प होती है। और कुछ भी बाय करना चाहते हो तो नंबर्स तो आपकी स्क्रीन पे ही हैं। एंड आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो भी मेरी वीडियोज़ देख रहे हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस। ऐसी और वीडियोज़ आपके लिए लाता रहूँगा। ये शायद इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई हो। बाय दोस्तों।